राम राम जी। कैसे हैं सभी। आज लग रही हूँ अलसी की पिनियाँ बनाने। अलसी की पिनियाँ बनाने कट्ठे मैं अलसी लायरी भुननी थोड़ी सिमा पर, क्या बहुत ही सिमा पर ये भुननी पई, थोड़ा टाइम लगाए तजो। और इस अंदर जो मैं इंग्रेडिएंट यूज़ करने स्यों हैं चक्रा रे देसी घी अंदर लायरी में बनानी है। सौगी इस अंदर मैं पाने बादाम, काजू, चारमगज, किशमिश, नारियल और ज्वारा। ये जो सारे इंग्रेडिएंट्स है पहले मैं वो थोड़े थोड़े घी अंदर झांसी लेने। और हाँ, सौगी मखाने भी है। घी अंदर झांसी करें इस तरह जिया मॉइस्चर भी निकली जाना और इस अंदर थोड़ी क्रंचीनेस भी आई जानी। थोड़ी जे मैं अंदर पानी सूंठ पाउडर पाना है अंदर थोड़ा जे। सौगी में अंदर बेसन भी भूनना थोड़ा जे, क्योंकि अदरवाइज यूँ लड्डू बट देनी है ना, थोड़ा जे बाइंडिंग कटे आसे यूज़ करें बेसन। सौगी इत अंदर माँ चीनी नहीं यूज़ करनी, इत अंदर यूज़ करना आसा शक्कर। और ये जी अलसी के लड्डू बनने खाने अंदर बड़े बारे स्वाद हुआ है। इं तो आसे नमक भी खाएं अलसी का, पर अलसी के लूण अंदर आसे इतनी ज़्यादा फॉर्मा अंदर आसे अलसी नहीं खाई सकते जितनी अलसी आसा जो रिक्वायरमेंट ही सर्दियाँ गठे। अब सर्दियाँ अंदर आसा अपना हेल्थ का भी ध्यान रखना, आसा ठंडा ते भी बचवा रहना, आसा शरीर भी गरमाइश रहो है ना। ते कट्ठे आसो अलसी बहुत ही फ़ायदेमंद ही, चाहे से बच्चे हो, बुज़ुर्ग हो, लेडीज़ हो, और ख़ासकर लेडीज़ आ कट्ठे, क्योंकि लेडीज़ आपको कट्ठे कुछ नहीं बनाती खाने जो, या तो आपको बनाई लो, अगर आपको ते नहीं बनता तो मेरे ते ले लो, है ना। और इतना जो मखाने माँ यूज़ करने, मखाने भी बहुत फ़ायदेमंद हुए हैं। अलसी के अंदर फाइबर बहुत हुआ, और ये असर स्किन कट्ठे बहुत अच्छा, पेटा कट्ठे बहुत अच्छी। एता अंदर प्रोटीन, कॉपर, जिंक, यूँ जरूरी जो न्यूट्रिएंट्स हैं यूँ अलसी अंदर हुए हैं। और अगर किसी अंदर किसी जो थकान फील हुई, जियां लेडीज़ अंदर होई जां कि मुझे थकान लग रही है आजकल ये फील होंगी, तो ये एनर्जी गिविंग भी बहुत ही, एनर्जी लेवल आ सारा हाई करें। ये ओमेगा 3, ओमेगा 6 फैटी एसिड हुआ जो आ सारे ब्रेना कट्ठे बड़ा अच्छा हुआ। तो इतना फ़ायदा अलसी अंदर देखो, जरूरी खाई लेने जो मल्टीविटामिन है ना। एक लड्डू रोज भ्यागा खावा, दूध का गिलास लेवा और आसरा हो ही गया ब्रेकफास्ट। और आसो इतने सारे फ़ायदे मिला करें। और सर्दियाँ अंदर आसा बचुआ भी रहना। तो झटपट तुसा मेरी वीडियो देख कर मुझे ऑर्डर करना। और रही फिर राम राम। थैंक यू जी।